So good evening, everyone. Good evening from Click Academy of Digital Art. So we are here today for a free class from our texturing mentor, texturing and surfacing mentor, Dev Gopal Dashwadikari. He is with us for a long time, and he has a good long time industry experience. So today we have some participants online and some participants offline as well, I mean directly from the social media. So we are going to continue our demonstration, a free class on this particular subject, shading and surfacing and texturing. And simultaneously, we will answer all the questions from the participants. So we are expecting the questions from the participants at the same class. So we will answer all the classes. We will answer all the questions in this class regarding especially regarding the surfacing and texturing, but along with the, if anyone have any query regarding this industry or anything, we will definitely answer it. So yeah, Dev Gopal is our mentor. Hi Dev Gopal. Hi. Good evening everyone. So as Sandeep mentioned that today I'm gonna demonstrate text surfacing, how to surfacing asset. So this month we had a class on modeling as a, on the same asset only, so tracer box. So today I am demonstrate on this asset only. So I'll do surfacing on tracer box only. So let's continue, I think, Sandeep. Yes, please. So we have, as Dev Gopal mentioned, we have done the modeling of a particular asset in our previous class, right? We made the model. So today, Dev Gopal will going to continue the same model, and he will do the surfacing or texturing, right, Dev? Yes. Yes. Yeah. Please continue. So no more words. So I'm sharing my screen. One second. Yes, please. So Dev Gopal, what are the softwares you are gonna covering for this texturing part? Can you please? Yes. So first of all, for this tracer box, I just wanna show you the pipeline, how we should do, and means if the small objects and how quickly you can achieve. So for this purpose only, in a very short time, I just wanna show modeling. I did it in Maya and then unwrapped there, and we'll take it into Substance Painter only, and then we'll grab the maps from there and we'll render it in Unreal. So we'll basically work on Maya and Substance Painter only today. But because this is a very small, means not small, but not huge asset, so I'm not going into Mari and other softwares, because it's very easy and quick and smart way you can get it in Substance Painter only. So Maya and Substance Painter today, I'm going to show. Okay, so you're going to be demonstrating some part of detailed modeling also, right? In modeling classes, there was detailing part, but yes, the micro detail, I mean, the normal thing. Yeah, yes. Yes. So very, the chip off kind of thing. Those are achievable in Painter only. And so I'm not going into ZBrush detailing, because that part is done previous session in previous demonstration. But today in quick for today's quick session, I know, so only Painter and Maya, I think this I will occupy with these two softwares only, because there are so many things to do. So let's start. I think they wait a lot. Okay. But Dev Gopal, I think before you start with the surfacing thing, I think, you know, a lot of participants queries, sir.
no, no. Who didn't have? We didn't attend the session, the previous one. We didn't Yes. attend the previous modeling session. So first, show us that what was the model you did in our Yeah. previous class. Then we can, we will come in the same page so that we can understand it better. Yeah, so I'll just briefly I'll summarize previous week quickly, and we'll jump on. Yeah, that will be great actually. Yes. Okay. So this was the modeling part. So I'm so. So this was the model actually. I took this reference and take it. I took it here, matched the camera accordingly, and then I created a box, as you all may know, whoever don't know. So box, and then I bevel this edge because to get this shape, and then I made these lines. Means lines means the. One second. These things, Yeah, embed the it, and segment then there. yes, Yeah, segment, that and segment. then and extracted those parts and made it this part. So So quickly. because of high-end detail in the texturing, you have made a very simple model whenever Yes. you modeled it. So today we will focus on the texturing and the Texturing. surfacing thing on top of the what the model which you already have. Yes. So So yeah, we this got it. way we block it very easily, and then I took it into painter. So I just unwrapped it. I'll show you the unwrapping part. This two parts is similar leather. I made it as leather. So this thing is in one UV only. ये एक ही UV में है. और ये वुडन पार्ट जैसे मैंने मेंशन किया था कि वुड किया तो अच्छा लगेगा. पहले प्रीवियस वीक पे आई मेंशन डिड दैट ये वुड करेंगे तो अच्छा ही होगा. तो ये लेदर पार्ट एंड ये वुड और ये कॉपर. सो मटेरियल वाइज मैंने इसका यूवी भी अलग अलग बॉक्सेस पे रखा है. ये लेदर एंड ये वुड. तो आज ये थ्री यूडीआईएम पे है. यूडीआईएम मीन्स जैसे बताए ये स्क्वायर बॉक्स यूवी जो होता है यूवी 2D इंफॉर्मेशन पेज ऑफ 3D मॉडल. सो ये एक-एक यूडीआईएम पे यूवी कोऑर्डिनेशन पे एक-एक शिफ्ट करके टोटल मैंने तीन बनाया, तीन सेपरेट मटेरियल्स के लिए. तो अभी इसको मैं एज ओबीजे एक्सपोर्ट करूंगा. एक्सपोर्ट सिलेक्शन ट्रेजर बॉक्स एक्सपोर्ट. तो ये हो जाने के बाद इधर का मेरा काम हो गया. बेसिकली इधर मैंने अनरैप किया मॉडलिंग पार्ट के बाद. अनरैप एज ए लॉन्ग मतलब थोड़ा टाइम टेकिंग प्रोसेस. तो उसमें जाएंगे तो शायद हम ज्यादा टाइम अनरैप मोस्ट ऑफ द लोगों को शायद पता है, नहीं भी है तो क्विक वे है बहुत उसका. पर ओके मैं एक छोटा सा पार्ट शायद करके दिखा सकता हूँ. कोई भी एक पार्ट, पर वो जिनको आता है वो इजीली आएगा. आई थिंक कोई भी एक पार्ट, ये इजी पार्ट है तो इसको मैंने लिया. यूवी प्लानर
प्लानर के ऑप्शन पक्ष पे वाई रखूंगा मैं, बिकॉज ये मोस्ट ऑफ द पार्ट वाई फेस हो रहा है. सो अप्लाई. फिर आई थिंक ये मैंने प्रीवियसली भी दिखाया था, तो ये हमें पता होना चाहिए कि कट किधर होना चाहिए एग्जैक्टली. तो उस हिसाब से, क्योंकि मैंने देखा कि एक ऐसा बॉक्स हो तो उसके चारों ओर खोलने के लिए मैं बॉटम एरिया को भी चूज करूंगा, क्योंकि नीचे शायद अवॉइड हो सकता है सीम एरिया, इसीलिए मैं इस एरिया पे प्रॉपर कट करूंगा. तो आपकी आपको अनरैप की नॉलेज होगा तो ये इजीली यू कैन गेट इट दैट वेयर यू कैन पुट कट्स, तो आपको इजीली पता चलेगा कि कहाँ कट डालना है नहीं डालना है. ऐसे डालिए सेम इधर. तो इजीली ये अनरैप हो जाएगा कट डालने से. पर कहाँ कट डालना है ये थोड़ा सेंसिबली हर एक ऑब्जेक्ट पे देख के करना है, और वो स्ट्रेच ना हो. इसके लिए चेकर भी होता है, और इधर डिफॉल्ट ऐसे ऑन करेंगे तो भी 2018 पे ऐसा दिखेगा एज बॉक्स. तो कोई भी स्ट्रेच एरिया हो तो दिखेगा, आपको असाइन करने की जरूरत नहीं है अलग से. और आई थिंक ऐसे होगा. तो इंटरेस्टिंग पार्ट ये है कि पहले हम इसको चेकर पे देखते थे प्रीवियस वर्सन माया पे कि सिमिलर हो स्केल यूवी का ऐसे. वन सेकंड. तो ऐसे हम रेस्ट ऑफ द पार्ट से मैच करते थे. ये जैसे बड़ा है और ये छोटा है तो मैन्युअली स्केल करते थे ऐसे, पर ये 2018 पे जरूरी नहीं है, बिकॉज इस पे हम क्या करेंगे, कोई भी एक ये जो मैंने लेआउट बनाया है इसका, इससे गेट करेंगे तो ये वैल्यू जो आएगा इस पे पुट कर देंगे सेट, तो इसकी सेम रेजोल्यूशन मिल जाएंगे. आई मीन्स ये पिक्सल डेंसिटी पर यूनिट अकॉर्डिंग टू 512 पिक्सल, तो कितना आएगा ये इस हिसाब से हम इसको फिक्स कर लेंगे इसका. यूवी का स्केलिंग ठीक हो जाएगा, राइट? स्केलिंग, हाँ. तो फिर ये आशा आई थिंक बहुत लोगों को पता है, और नहीं हो तो ये बहुत इजी वे है हर चीज को एक करने के लिए, सेम रेजोल्यूशन. तो आप देखो कि ये दोनों अभी सेम चेकर साइज हो गए, मीन्स रेजुलेशन सेम आएगा. एक अगर 4K के टेक्सचर में आएंगे तो इस पे भी जितना डिटेल आएगा इस पे भी उतना ही होल्ड करेगा डिटेल. सो ये सब अनरैप और UDIM बनाने के बाद, एज की होल ऑब्जेक्ट के मैंने मटेरियल वाइज 3 UDIM बनाया, तो इसको एक्सपोर्ट किया. तो एक्सपोर्ट करने के बाद मैं इसको पेंटर पे ले जाऊं, सब्सटेंस पेंटर. फाइल ओपन. ये रेजोल्यूशन मैंने अभी ज्यादा ही रखा है क्योंकि छोटा एसेट है, देखने में भी जो होगा बाद में चेंज करने के. अभी भी मैं 4K ही रखा है. ट्रेजर बॉक्स ओपन. ओके ओके. तो ये डायरेक्टली पेंटर पे आ गए हैं, और लाइट डायरेक्शन हम चेंज करके देख सकते हैं. शिफ्ट होल्ड, शिफ्ट राइट क्लिक, ये पेंटर की इंटरफेसेस है. और फिर मैं जैसे ये इंपोर्ट करने के बाद इसमें कैलकुलेशंस होता है मटेरियल की, कोई भी कर्वेचर या आगे जब बढ़ेंगे देखेंगे तो इस पे ऑब्जेक्ट के शेप हिसाब से, डेप्थ के हिसाब से
इसके कैलकुलेशंस होते, तो ऑक्लूशन कर्वेचर ये कैलकुलेशंस होते, तो इसीलिए बेक करना पड़ता है कर्वेचर और समथिंग आपको मोस्टली कर्वेचर ऑक्लूशंस ये शायद ऑफ रहे तो चलेगा, नॉर्मल भी नहीं चाहिए शायद, अगर चाहिए तो ऑन कर लीजिए, प्रोजेक्शन थिकनेस नहीं चाहिए, ये 512 इससे 2 के कर देते हैं मैप बेकिंग, तो ये बेक करना जरूरी है हर एक सेट के लिए, तो बेक ऑल टेक्सचर सेट्स मतलब तीनों UDIM। So Deep Gopal, we're getting one question that what is the purpose of UDIM? Actually good questions. UDIM हमारा काम बहुत ही आसान कर दिया। क्यों कर दिया? क्योंकि पहले अगर हमको मॉडल करना होता था तो सोचो ये अलग पार्ट है, ये अलग पार्ट है, तो हर एक पार्ट को अगर फेस हिसाब से सिलेक्ट करके रखूं, अगर सबको एक ही UDIM में डाल देता, एक ही यूबी पेज में, तो मुझे अगर 4K ही टेक्सचर साइज है तो इतने सारे चीजों के लिए 4K एक मैप मिलना, तो उसमें सारे टेक्सचर्स आना, तो रेजुलेशन कम हो, उसे डिटेल उतना आ नहीं पाता था। और सेकेंडरी ये है कि अगर सारे चीज एक भी चीज में डाला भी, अगर आप बोल सकते हो नहीं अलग अलग मटेरियल को अलग अलग ऑब्जेक्ट वाइज सिलेक्ट करेंगे, अगर कुछ कॉम्प्लेक्स एसिड है तो इतना कितने सारे फेसेस होंगे, कितना ऑब्जेक्ट होंगे, उसको एक एक UDIM में रख के अलग अलग वे में ले जाके करना इज नॉट इज पॉसिबल। और दूसरा अगर पेंटर या मारी जैसा सॉफ्टवेयर या कोई भी अलग इस पे क्विक वे पे करना है तो एक एक फेस लेके नहीं जा सकते डिटेल करने के लिए, तो उसको सेपरेट करो का वो ऐसा पॉसिबल नहीं है, तो ये UDIM इन्वेंशन बहुत ही अच्छा और हेल्पफुल एंड क्वालिटी के लिए बहुत डिमांड रखता है ये UDIM। सो एक पेज पे नहीं, ऐसे हम जैसे ये 3 मैंने इस असेट के लिए फॉर दिस असेट 3 UDIM आई मेंट, सो 3 × 4K टेक्सचर इंटू 3, सो 4 4 4 8 and 8 and 4 12 अलग ऑब्जेक्ट का अलग अलग सिलेक्शन कर सकते हैं, प्लस हम लोग एक बड़ा टेक्सचर सब में ना डाल के छोटा छोटा टेक्सचर अलग अलग ऑब्जेक्ट पे डाल सकते हैं ताकि हम लोग अलग से। हाँ राइट, तो एक ये बहुत काम आसान कर देता है कि एक कॉम्प्लेक्स एसेट या सिंपल एसेट भी हम रेजुलेशन ज्यादा चाहिए तो पार्ट पार्ट हम कर सकते हैं अलग अलग, एक ही में देंगे तो रेजुलेशन कम हो जाएगा, और अगर एक एक छोटा छोटा सेपरेट करके कंबाइन ना करके मैं एक एक को असाइन करेंगे तो बहुत हेक्टिक हो जाएगा मैनेज करना, और यूवी टेक्सचर शेड वो सब प्रोसेस पुराने मेथड है, यूवी टेक्सचर शेड फेस सिलेक्शन, तो वो टेक्सचर शेड बनाना फिर वो बहुत मैनुअल काम होता था, आर्टिस्ट के लिए बहुत लेबोरियस और पेनफुल जॉब होता था अभी, और मैनेज करना भी मुश्किल, तो अभी ये UDIM सिस्टम माड़ी पे माया पे सेडर असाइनिंग पे इतना इजी और हैंडी बनाया है कि ये कोई भी कॉम्प्लेक्स असेट इजी से इजी असेट हाई डिटेल असेट क्वालिटी अचीव कर सके। आई थिंक क्लियर जिन्होंने पूछा था। यस अंकित जी, ओके सो मैं अगर अगर किसी को कुछ काउंटर क्वेश्चन भी है आप जस्ट चैट बॉक्स पे लिखो, देन वी विल आंसर इट, आई मीन अकॉर्डिंगली In between the spaces पे हम लोग answer करते रहेंगे। Deep Gopal, continue। तो इसको मैंने जैसे जो curvature लगेगा या occlusion तो bake किया है। अब यहाँ देख सकते हैं कि 3 new UDIM आया है। One पे this wood part, leather part और copper। तो इधर सारे बहुत सारे प्रीसेट्स है, जैसे मटेरियल्स स्मार्ट मटेरियल्स अल्फा ग्रंजेस प्रोसीजरल कुछ मैप्स एंड
this particles बहुत कुछ ट्विक्स एंड ट्रिक्स है, टूल्स है एंड नॉर्मल बहुत कुछ है, जैसे ये स्मार्ट मास्क है। तो ये क्या ऑब्जेक्ट के हिसाब से काम करते हैं, ये प्रोसीजरल ऐसे कैलकुलेशन है, ऑब्जेक्ट के शेप के हिसाब से काम करता है, इस ये पेंटर की यही खासियत है। सो इसीलिए मैंने कर्वेचर और शेप बेक किया तो ये इजी हुआ कि इस पे टेक्सचरिंग करना। जैसे मटेरियल पे हम कोई भी टेक्सचर इंपोर्ट भी कर सकते हैं, ऐसे नहीं कि एग्जिस्टिंग प्रोसीजरल टेक्सचर या कोई भी ग्रंज मैप से टेक्सचर करना हो, हम टेक्सचर इंपोर्ट भी कर सकते हैं, हमें टाइलेबल टेक्सचर ही हम इंपोर्ट कर सकते हैं। एक सेकेंड, हाँ तो यहाँ इंपोर्ट इंपोर्ट रिसोर्सेस, सो यू कैन इंपोर्ट योर ओन काइंड ऑफ व्हाट यू वांट, चूज योर टेक्सचर एंड अप्लाई हियर। सो जैसे इधर बेसिक्स कुछ मटेरियल ऑलरेडी है, ये वुड, मेरा रेफरेंस ये एक्चुअली वुड नहीं था, तो मैंने वुड बनाया इंटरेस्टिंग होने के लिए। अब ये वुड है, कलर ऑलमोस्ट सेम है, अगर इसका सेम नहीं है चेंज करना है तो मुझे चेक करना है एक्चुअली, मेरा ड्यूअल स्क्रीन है तो लेयर्स यहाँ आया है। सो ये वुड का टेक्सचर है, इसकी प्रॉपर्टीज देखेंगे, ये कलर, या अगर वुड कलर का हम चेंज करेंगे तो उसकी सीसी भी हो जाएगा, अलग कुछ नहीं चाहिए, इसकी सीसी भी हो जाएगा जैसा चाहिए। तो मैं इजी होने के लिए मैंने दूसरा जगह पे ही रखा हूँ, जब प्रॉपर्टीज देखना होगा मैं दिखाऊंगा। तो बेसिकली मैंने कुछ नहीं, एक एग्जिस्टिंग मटेरियल असाइन किया अभी तक, किस पे किया, UDIM 1 पे, ये ओनली ये ऑब्जेक्ट की सबसे ऑब्जेक्ट शो कर रहा है, जो एरिया पे शो हो रहा है रेड रेड साइन आ रहा है, तो उस एरिया पे ही मैंने अभी दिया फिर से। अब इसके इसका मुझे जो पैटर्न है उसकी वर्टिकल है, उसको हॉरिजॉन्टल करना है, तो यहाँ रोटेशन 90 डिग्री, और स्केल कर सकते हैं, गुड इनफ, ये अपने चेक कर लेना कैसे चाहिए, अगर ये पसंद ना आ तो दूसरे वुड बेंड्स आप इंपोर्ट कर सकते हैं जैसे मैंने दिखाया है। तो बेसिकली ऐसे एक एडजस्ट करेंगे और फिर सीसी करेंगे, सीसी अगर इधर से नहीं कर पाया कलर करेक्शन तो हम इसके ऊपर भी, जैसे हर एक लेयर इसके होता है पेंटर पे, हर एक लेयर हम इसके ऊपर ऐड करेंगे लेयर, तो फिर लेयर ऐड कर सकते हैं, पीस की कलर ऑन कर रखो तो कलर पे इफेक्ट करेगा, नॉर्मल हो तो नॉर्मल, तो ये सब ऑप्शंस हैं। जैसे मैंने कलर पे सारे इफेक्ट कर रखा तो ये आया, अगर कलर चाहिए बाकी कुछ नहीं चाहिए तो ये सारे ऑफ कर दूंगा, कलर हो जाएगा, और फिर इसको ब्लेंड मोड चेंज करके कुछ और भी दे सकता हूँ जैसे फोटोशॉप या और भी सॉफ्टवेयर हैं। तो ये एज सीसी काम कर रहे हैं, कलर करेक्शन। सो बेसिकली कोई भी कैसे भी हम ट्वीक कर सकते हैं, वेरी हैंडी, और बहुत बहुत कुछ कर सकते हैं इसमें, और इजी हुए, मतलब इसमें प्रोजेक्शन करना नहीं पड़ा,
और ये ट्राई प्लानर मतलब ये जैसे कुछ टेक्सचर्स हैं सिमलेस नहीं है, हम ट्राई प्लानर भी प्रोजेक्शन इस पे डाल सकते हैं ऑब्जेक्ट वाइज, तो वो अच्छा दिखेगा। तो वुड का पार्ट शायद मैं अभी के लिए एक बेस कलर हो गया, तो मैं इसको साइड साइड पे रखता हूँ। सो ये लेदर पार्ट, लेदर का भी एक्सपेरिमेंट, ओ लेदर स्मार्ट मटेरियल्स चेक करता हूँ एक बार, इस पे भी है मटेरियल, प्रोसीजरल है बहुत, पर ये हमें नहीं चाहिए वैसे, तो चेक क्या कर सकते हैं। एक तो ये डर्ट मुझे अभी नहीं चाहिए, ओके ये चाहिए, हाँ ये ठीक है, आई थिंक ये काफी इससे मैच भी करता होगा कलर, अगर नहीं भी करता है तो हम इसको एडजस्ट तो यहाँ कर ही सकते हैं, आई मीन बेस कलर चेंज करो कैसे भी करो। ओके सेम इधर भी जैसे हर एक चीज का प्रॉपर्टीज, ये भी इसका कलर है, मेटल है, रफनेस है, तो ये सारी चीज क्या करता है मैं दिखाता हूँ। रफनेस जैसे स्पेक की कंट्रोल्स डिसाइड करता है, जैसे रफनेस कम किया तो एकदम रफ हो गया और ये बहुत ड्राई हो गया, तो इस अकॉर्डिंगली ये ऐसे हर एक रफनेस और सब कुछ काम कर रहा है। जैसे यहाँ देखने को भी मिलेगा मुझे मैप, ये ओवरऑल मेटेरियल वाइज शो कर रहा है, ये कलर और ये मेटलिक मैप फिलहाल के लिए, रफनेस मैप ये नॉर्मल, तो ये हर एक मैप इधर क्रिएट हो रहा है जैसे आप देख सकते हैं कि। तो मुझे बेसिकली ये चाहिए, ये काफी प्रोसीजरल लग रहा है और लेदर की वो फील नहीं रह आ रहा है, तो इसको ऑफ करता हूँ और चेक करते हैं जैसे स्मार्ट स्मार्ट मटेरियल। समझ में आ रहा है क्या, कोई रिप्लाई मुझे पता नहीं चल रहा एक्चुअली, इज इट इंटरेस्टिंग और नॉट। हेलो गाइस, एनीवन कैन रिप्लाई? हाँ इंटरेस्टिंग तो इज वेरी मैन टू मैन दैट कैन डिफर, बट यस दिस इज इंफॉर्मेटिव ऑफ कोर्स। ओके ओके सो जैसे मैंने बोला कि ये और एक मटेरियल मैंने इधर ऊपर असाइन किया, पर ये मुझे कलर नहीं चाहिए एज कलर, इसका वेन्स लेदर जैसा लग रहा है, मतलब टेक्सचर डिटेल नॉर्मल जैसा तो लेदर जैसा लग रहा है, पर इसके कलर चेंज मुझे प्रीवियस कलर ही पसंद था, कलर ऑफ कर देंगे, बाकी एज यूजुअल जैसा है अच्छा ही है। और अगर इसको नॉर्मल लगे कि नहीं ये नॉर्मल जो है ज्यादा हो रहा है तो कम कर सकते हैं, हाइट पे जाके हाइट की रेंज कम कर सकते हैं या ज्यादा कर सकते हैं, तो जैसा चाहिए उस हिसाब से ले लें, क्योंकि ये इफेक्ट करेगा। अब नॉर्मल पे देखेंगे या हाइट पे देखेंगे, नॉर्मल मैंने ऑफ किया तो हाइट पे देखेंगे तो है, नॉर्मल पे भी है, तो नॉर्मल का नॉर्मल कम कर दूं, नॉर्मल इंटेंसिटी तो ये ऐसा एक बेस हो गया लेदर के लिए। एनी क्वेश्चन स्टिल? यस यस गोपाल, वी हैव वन क्वेश्चन दैट हाउ टू मेक मैनुअल मटेरियल राइट नाउ, व्हाट एवर यू आर क्रिएटिंग यू आर यूजिंग द सॉफ्टवेयर ऑटोमेटेड मटेरियल, हाउ टू क्रिएट दैट मैनुअली, इफ यू वांट टू।
tweak any metric? I'll say. Yes. So first you create all the basic material, then I think it should go for the manual material. Yes, manual material means anything as a layer here is material. I mean, आप मटेरियल आप डिजाइनर से भी इंपोर्ट कर सकते हो और इधर क्रिएट भी कर सकते हो. जैसे मैंने बताऊंगी इसके ऊपर एक ही अभी बता देता हूँ. जस्ट ये लेदर है ना. अब लेदर के ऊपर मुझे मटेरियल, ये मटेरियल जैसे हर एक लेयर ना ये मटेरियल बनते ही जा रहा है. जैसे इसको अभी मुझे रफ बनाना है या कुछ बनाना है, शायद मैं सारी लेयर ऑफ कर दूं, एक फिल लेयर ले रहा हूँ जो कि एक बेसिक कलर है. ओके, एक कलर ऐसा ऐसा, या तो मैं ये कलर ले सकता हूं इंपोर्ट करके या रिसोर्स से या ऐसे ऐसे ले सकता हूं. तो आप या तो एक कलर चूज इंपोर्ट करके ले, ये ले लेता हूं, तो ये कलर हो गया. ओके, और अगर कुछ एक के बाद एक लेयर ऐड करके, जैसे फोटोशॉप में भी या वो ऐसे भी कर सकते हैं, कुछ डिटेल डाला, कुछ स्क्रैचेस डाला या कुछ डाला, तो मैं पहले स्क्रैच से जैसे बोता ने बोला मैन्युअली, तो मैं ऐसे कोई भी एक फिल लेयर लेके इसको मैं कोई भी एक कलर दे सकता हूँ, या फिर एक सिंपल ये बेस कलर की मैप हटा देता हूँ तो एक सिंगल कलर भी दे सकता हूँ, नॉइस दे सकता हूँ, कुछ भी दे सकता हूँ. मिलिट्री वो ही रख देता हूँ फिलहाल के लिए शायद. वन सेकंड. ओके, हाँ ये रख देता हूँ मैं. ओके, पढ़ना. अब स्केल वैल्यूज के कितने चाहिए ये. अब ये मटेरियल जो है ये मेरा ऑन है, मेटल रफनेस नॉर्मल हाइट सब कुछ ऑन है. अब इसका रफ कम करूं तो ये देखो ये फुल रिफ्लेक्टिव हो गया. ओके, और इसको अभी रफनेस में इस साइड ले जाऊं तो मैट हो गया एकदम, ठीक, कोई स्पेक वैल्यू बहुत कम है. तो ये मटेरियल ही बन रहा है, और कोई मटेरियल मैं ले रहा हूँ उसके ऊपर कोई और लेयर लेके कर रहा हूँ तो वो एड ऑन हो रहा है. मतलब ये हर एक टाइम मटेरियल को ब्रेक कर रहा है. तो इसके ऊपर मैं, ये इसीलिए इजी है, इसके ऊपर मैं डर्ट अप्लाई करूं तो उसकी रफ, जैसे ये अगर रफ है, ये बहुत रफ है, रिफ्लेक्टिव है, इसके ऊपर मैं डर्ट ऐड करना चाहता हूं तो सिंपल इसके ऊपर कोई एक प्रोसीजरल कुछ भी ले लें, जैसे डर्ट के लिए कोई भी एक ग्रंच ले लें ऐसे. ओके, और इसके एडजस्टमेंट भी हो सकता है, वो मैं देख लूंगा लेकिन शायद ओके थोड़ा एडजस्टमेंट भी कर ले सकते हैं. कोई भी चीजों की इसकी एडजस्टमेंट यहाँ मिलेगा नीचे आपको प्रॉपर्टीज में. ओके, कंट्रास्ट. ओके, इसको आप साइज करो, चाहे ये डर्ट है एज ऑन सिंपल, ये अगर डर्ट है तो ये एज कलर में ये लिया. ओके, अब कलर तो ये ले ही लिया, कुछ कर नहीं सकता हूं. ऐसा है तो ब्लैक एंड व्हाइट है, इसको अगर वो नीचे वाला दिखना चाहिए तो कैसे होगा, इसको स्क्रीन पे डाल देंगे तो ये दिखेगा. ओके ओके, सो लाइक दैट वी कैन ऐड ऑन टॉप ऑफ वन लेयर ऑन टॉप ऑफ अदर लेयर. हाँ, मल्टीप्लाई स्क्रीन ऐड एनीथिंग वी कैन डू लाइक इन फोटोशॉप, एनीथिंग. और अगर मैं बोलूं ऐसे ये है ना, इसको मास्क एज मास्क यूज करूंगा, ये ऐसे नहीं करूंगा, तो मैं डर्ट के लिए एक ये एक शायद डट की कलर में पकड़ लेता हूँ एज ऑफ नाउ, क्योंकि कुछ नॉइज या कुछ और नहीं दूंगा मैं. सेकंड,
इसकी भी एट्रीब्यूट्स है, लेकिन ऐसे कुछ पकड़ लें कि हम इसका रेड का कलर है। ओके, अब इस पे एक एड ब्लैक मास्क कर दें तो ये फुल आउट हो गया। आउट मींस ब्लैक मास्क ऐड किया तो कुछ है ही नहीं। अब इस पे एक कुछ ये जो मास्क सिलेक्ट कर गए कोई ट्रांसपेरेंट हो भी, गया। हाँ ट्रांसपेरेंट हो गया। अब ये मास्क सिलेक्ट करके इस पे ऐड फिल करूँ या ऐड पेंट करूँ, ऐड फिल, तो ये फिल पे फिर मैं ग्रे स्केल कोई भी एक मैप्स लगाऊँ। आई थिंक ये सॉरी, ग्रंच बिलीव इसको ब्लैक लूंगा तो पता चलेगा। ओके, अब दिखाई दे रहा है एक्चुअली, इसको कलर चेंज करना पड़ेगा या कुछ। ओके, दिखाई दे रहा है। तो इस पे मैंने जैसे ये इसको कंट्रास्ट बढ़ाओ या बैलेंस करो कि कौन से कितना एरिया डर्ट चाहिए क्या चाहिए, है ना। ये यूवी प्रोजेक्शन ये ट्राइप्लानर प्रोजेक्शन कर दूं तो फिर वो सीमलेस आएगा। ओके, नाउ ये डर्ट है। हाँ पकड़ लेता हूँ, आप करते रहोगे तो और भी जितना अच्छा हो सके वैसे करो। पर ऐसा ये देखने के लिए मैं जस्ट ये अगर मेरे डर्ट है तो ओके, इसका कलर मैं बाद में चेंज करता हूँ। अभी ये कलर के ऊपर डर्ट है। नाउ ये जो कलर है इसका रफनेस जो है, मैं इसको बहुत रफ बनाता हूँ। ओके आगे, अब इसका कलर भी थोड़ा चेंज कर देता हूँ कि विजिबल हो ज्यादा। ओके, इसको थोड़ा ब्लैक कर देता हूँ, डार्क आई मीन तो दिखेगा। ओके, तो अभी देखो कि ये मटेरियल बना ऐसे कि जिधर ये डर्ट पार्ट है वो कट हो रहा है। तो ऐसे हम मटेरियल क्रिएट कर सकते हैं। अगर बेटर रहता अगर ए, आप वो भी दिखा देते कि फोटोशॉप से एक इमेज हम लोग बना के इधर कैसे लाके उसको एज ए मैप यूज करेंगे। हाँ, नहीं मैम, कोई भी मैप, कोई भी मैप, आई थिंक कोई भी मैप आप 3D पे, ये है ना, टाइलिंग टेक्सचरिंग्स ये वन सेकेंड ये एक मैप है, ये एक मैप है। ओके ओके, यस यस, हम लोग इसको कैसे एज ए वुड टेक्सचर यूज करें सॉफ्टवेयर के अंदर। हाँ, एक कॉपी कर लें। हाँ, और फिर इस पे जैसे ये टेक्सचर पे टेक्सचर्स इंपोर्ट रिसोर्स, ओके एड रिसोर्स ओपन अनस्पेसिफाइड से ये टेक्सचर कर दूं तो ये टेक्सचर सेल पे ही आएगा। इंपोर्ट, अभी इधर आ गया ये रस्ट। ओके, अभी मैं कोई भी लेयर लूंगा इधर, ये लेयर, तो इस प्रॉपर्टीज प्रॉपर्टीज ओके हाँ ये प्रॉपर्टीज सॉरी है। तो इसको तो ये बेस कलर पे ये ले लूं मैं रेस्ट तो आ जाएगा। ओके ओके ओके।
और इसको ये जो है आप अगर रफनेस यूज नहीं करना चाहते हो तो बंद कर दो, नॉर्मल कुछ दिन है। तो ऐसे ही होता है, मेटलिक नॉन मेटलिक आधा में एल्यूमिनियम, ये जैसे रफ हो गया, रश तो रफ नहीं होगा इस मतलब रिफ्लेक्टिव नहीं होगा, उसका स्पेकुलर कम वो सब कम चीज। होगा। हाँ सो देव गोपाल, आप लोग एक अभी हम लोग एक कलर टेक्सचर रिपोर्ट किए, राइट? हाँ तो उससे रफनेस और नॉर्मल में ऑटोमेटिक जनरेट हो रहा है क्या? ऑटोमेटिक जनरल हो रहा है, पर शायद ये कि ये जो डिटेल है उसका शायद नहीं आ सकता है, उसका मास वाइज हो तो अच्छा है, इसीलिए सारे स्मार्ट मटेरियल्स है, क्योंकि इसको पता नहीं है कौन सा अल्फा क्या है, गेन्स क्या है, ओके ओके, राइट। ब्लैक ऊपर होना चाहिए कि व्हाइट ऊपर होना चाहिए, कौन सा कलर होना हाँ चाहिए, हाँ हाँ तो राइट वो डेटा हम लोग को इंपोर्ट करना पड़ता है अगर हम लोग ज्यादा डिटेल चाहिए नॉर्मल। हाँ। और मेगास्कैन अगर यूज करो आप, जैसे मेगास्कैन होते हैं कुछ, आपको टाइलेबल प्रीसेट्स है आपके पास, वो एज डायरेक्ट यूज कर सकते हो। अगर वो नहीं है तो ऐसे मास्क करके, एक्चुअली मैं बोलूँ तो ये मैनुअल, ये दिखाने के लिए मैनुअल क्या है, इधर इतने सारे मैनुअल मोस्टली सब्सटेंस पेंटर की बेनिफिट्स, और अच्छा ये है कि इधर बहुत सारे जनरेटिव यूज कर सकते हैं, मैप्स यूज कर सकते हैं, इसीलिए क्विकली बन जाता है, तो मेहनत ना करना पड़े, पेंट ना करे बैठ के, कर्वेचर मिल जाता है उसके शेप अकॉर्डिंगली, वो सारी चीज हो जाता है, इसीलिए ये स्मार्ट है। तो अब अगर सेम मैनुअल करो तो कोई इंपॉर्टेंस नहीं है इसकी यूज करने, मतलब आई थिंक ज्यादा से ज्यादा आप प्रोसेस ये यूज करो कि मटेरियल्स जो है, सब मटेरियल्स, स्मार्ट मटेरियल्स, ये सारे ग्रंज, तो ये एज पे ही आएगा वो। और उसके ऊपर भी हाँ, सारे प्रोसीजरल चीज हमको अच्छा नहीं लगता है, इस पे मैं एक मास्क यूज करूँ, ब्लैक मास्क,